सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज फिर से आ लिया माइनक्राफ्ट के अंदर। अभी उड़ लेते हैं थोड़ा एंड देन सफ़र जारी रखते हुए। हमारा सफ़र क्या था सबको पता है, विलेज ढूंढना। तो ढूंढना। बोनस चेस्ट मैंने रखा। पांडू अरे लेपर्ड पंडी चल निकल। अरे आवाज क्या कर रहा है ऐसे लाडले? ये कौन है? कैट है क्या? वो लेपर्ड है। मम्मी सॉरी, पर ये तो बैम्बू वाले एरिया पे होना चाहिए ना। यहाँ पे क्या कर रहे हैं? तुम्हारी एंट्री नहीं है यहाँ पे, निकलो। गेम तो अभी मैंने इसको न्यू वर्ल्ड क्रिएट किया है, इसलिए थोड़ा तगड़ा लिख रहा है अभी। नहीं तो एकदम घटिया दिख रहा था। हाँ हाँ हाँ। तो आज का हमारा गोल है कि कुछ बनाना पड़ेगा इसके ऊपर। हाँ, मोर में जाना है सिंपली एंड देन हमारे क्रिएचर को चुनना है। क्रिएचर नहीं, क्रिएटर। टर हम लेंगे। ये क्या है? आयरन हेलमेट। डायमंड लेंगे लाडले। फिर प्लस करना है इसको। ये भी डायमंड, ये ले। अब इसको प्लस डायमंड, ये ले। अरे पूरा डायमंड का आर्मर लेंगे, हमारे किसी की ओटी थोड़ी ना पड़ रही है। ये डायमंड बूट्स, ये ले। सॉर्ड प्लस डायमंड, ये ले ली। अरे लेवे ना, घुस गई। ये डायमंड घुस गया। अब हमको चाहिए ये फावड़ा वगैरह तो नहीं चाहिए, घटिया होता है। बस हो गया, एकदम रेडी माय प्लेयर। इसका क्या करना होता है डोंट नो। क्राफ्टिंग एंड देन ये पूरा आ गया। इतनी पूरी डिस्प्ले कर गई। और आज का हमारा गोल है कुछ। अरे अरे डायमंड की सॉर्ड क्या तगड़ा ग्राफिक्स दे रहा है। कुछ तोड़ के देखते हैं। जमीन ही तोड़ दे, टूट ना। डायमंड सॉर्ड है तो टूटेगा नहीं क्या? डायमंड सॉर्ड से कुछ होता ही नहीं है। इसको दबाओ, छू नहीं चाहिए ऐसी गंदी सॉर्ड, एक ही काफ़ी है। अरे हमारे मित्र हवा में उड़। नूबा लेट्स बी साउंड। हमको ध्यान रखना है कि बिकॉज हमको रास्ते चलते मिल जाएगा, ठीक है। मेलन उग रहे हैं यहाँ पे। हाँ, तो बोल रहा था रास्ते चलते। ये ले, कुछ मिल गया एंड देन इसके अंदर चेस्ट भी है। लाडलो आधा क्यों बनाते हो? चल बे, खुल खुल खुल। ओ नाइस। ये सारा सोना एक में रख के मैं मेरे में डाल दूंगा। तैसी दिल। ये दोनों ये लिया एंड देन इसमें डाला, ये लिया इसमें डाला, ये लिया इसके अंदर डाला, ये लिया इसके अंदर डाला, इसके अंदर डाला। सिंपल। ये क्या होता क्या है? ओ एक बारी में तोड़ दिया। चेस्ट भी, आई नीड चेस्ट।
जो गायब हो गया है अभी। चेस्ट का गया। चलो तो हमारा सुंदर सा प्यारा सा नन्हा सा घर बिल्ड कर देते हैं। सॉर्ड हमारी आयरन की, आयरन या डायमंड की। तो पहले तो हमको फ्लैट जगह चाहिए होंगी। अरे तो वो हम उड़ते उड़ते ये नहीं मिल गई नदी के किनारे। आई लाइक विच नीचे कूद। सो ये तो गंदी चीजों से भर गया है। हाँ तो पहले हमको चाहिए ये, इसमें हम लेते हैं ये सेकंड वाला एंड देन यहाँ पे रख दिया पूरे 64। ये चाहिए लगना। यो एंड देन यो जगह छोड़ी है यो ये देन अरे अरे देन अब यहाँ से शूट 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 शूट। अब पूरे एक लगना, एक दो इसके ऊपर रहेंगे तो नहीं लगेगा। ठीक है कभी कभार ये आता नहीं है मोबाइल पे, ये सही से काम वर्क नहीं कर रहा। अभी हम उड़ने के मोड पे आ गए हैं। क्या लगा? गलत थोड़ी ना लगा है, सही लगा है। हटाने के लिए एकदम हम ओपी घर बनाने वाले हैं। अंदर का लग गया शट। बस यार बस घास फूस आ गई है। अरे ओ दो दो लगा दिए। उंडा क्यों खोद दे रहा हूँ मैं। बस बस हो गया। तगड़ा लग रहा है हमारा घर वैसे। यो व्हाट्स अरे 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 आ गया ऐसे ऐसे ऐसे। फर्स्ट हाउस है मेरा, यहाँ पे ये लगा दिया, ये बन गया। ठीक गलत लग गया। ये हमारा प्यारा सा हाउस। डॉट का नहीं जो कि वुड का है। अफोर्ड कर पाए हम इतने भी गरीब नहीं है ये गरीब। तो ये हमारा अरे अरे उड़ उड़। हाँ तो ये हमारा हाउस है। अरे सुंदर सा। अब हमको इसके लिए पहले तो बेड चाहिए। सर्च में जाना एंड देन आना बेड लिखना BED आ गया। नेक्स्ट बस बस यहाँ पे BED लिखा है तो बेड रॉक भी आ रहा है। हमको नॉर्मल बेड चाहिए। वाइट बेड ले लिया। अरे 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 वो लगा ही नहीं। लग गया ना। अब आई नीड चेस्ट।
डबल बेड हो गया। एंड देन नीड चेस्ट। पहले लाइट ले लेते हैं, LIGHT, बैक हो, IG का गया, GHT, लाइट। लाइट सही तो लिखा था। नेक्स्ट यो। हाँ, तो हमको नीड लाइट थी, तो ये पता नहीं क्या क्या आ रहा है। लाइटिंग रॉड, भाई लाइट लग, क्या ले, समझ ही नहीं आ रहा। तो हमारा घर ग्रीन का है, तो हम ये लेते हैं। अभी भी लाइट लग रही है इसके अंदर। यो कैसा है, तगड़ा। बस इतना ही काम था। 2 सेकंड में रेन आ गई है गाइस। कोई दिक्कत नहीं है। तो आई नीड अ चेस्ट। सी का गया, HES, चेस्ट। नेक्स्ट, चेस्ट नाम से तो कुछ आया ही नहीं। ये रहा ना चेस्ट, स्पेशल वाला लेंगे। हाँ नहीं तो यहाँ पे लगाए ना। वंस मोर, तो चेस्ट लगा दिए है। तगड़े लग रहे हैं ना। इसके ऊपर लगाना चाहिए या नीचे ही सही है। ये जगह सही नहीं है, ये भी तो। इसके लिए जगह एक ये है, बस एक ही जगह है। और क्या लगाना है हमारे घर के अंदर, क्या लगा है? ये कुछ आया है इस ये चेस्ट में। ये पेड़ अभी भी इधर ही है। तो एंड देन अब क्या ले, अब हमारे कमरे में कमी किस चीज़ की है? सब है। थोड़ा सा ये पानी अपन के घर के जस्ट बाहर ही टपक रहा है, तो हम थोड़ा वुड ले लेंगे, स्टोन वगैरह ऐसा कुछ ले लेंगे भाई। जैसे कि हुआ वुड यहाँ पे ले लिया। एंड देन लाइट को हटाएंगे। लाइट नीचे लगाऊंगा मैं, बिकॉज हटना, हट गई ना। पानी के किनारे बनाया, तगड़ा लग रहा है। यो अब हम इसके अंदर जाएंगे और वापस से लाइट लिखना पड़ेगा, GHT, लाइट आ गया। नेक्स्ट, लाइट का थोड़ा कुछ हटाना पड़ेगा। अब सही है, सही है, सही। तो हमको लेना पड़ेगा एंटिक कलर। तो एंटिक तो येलो ही लग रहा है। यहाँ पे गेट के ऊपर कैसा है? नहीं है मॉन्स्टर। अरे अरे डूब गया।
अब कैसा है? सही है ना? पानी तो ये इसके ऊपर बढ़िया नहीं लग रहा। ये इस कॉर्नर पे अच्छा लगेगा। पानी के अंदर क्यों जा रहा है? अब अच्छा लग रहा है हमारा हाउस। सुबह नहीं हुई है अभी तक। ये हमारा बेड है। अभी सुबह करते हैं हम सोने के बाद। ये सुबह हो गई गाइस। और हमारे चेस्ट में सामान रख देते हैं। सब हमारा गोल्डन एप्पल वगैरह वगैरह गोल्ड है। सारी चीज़ें हमारे चेस्ट में हम रख देंगे। लाइट की भी कभी ज़रूरत पड़ जाए तो। यो हो गया। यस। तो ये कुछ था हमारा प्यारा सा हाउस। रात को तो ज़रूरत नहीं पड़ती लाइट की, आपको भी पता है, पर सुबह पड़ती है ना, क्या करे, लगा ही दी। तो कैसा लगा आपको आज का वीडियो एंड देन हमारा घर। सो गाइस, इस पे अगर ज़्यादा नहीं 50 से ज़्यादा व्यूज़ आ गए तो इसको हम अपडेट करने वाले हैं। सो बाय गाइस, आज के लिए इतना ही। बाय। अरे कहाँ जा रहे हो? सब्सक्राइब कर लो फटाफट से, मैं देख रहा हूँ। अरे हो गया देख लिया, वो कर लिया है, आपके ऊपर क्या सब